दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि पिछले 2 हफ्ते से रेगुलरली वीडियोस क्यों नहीं आ रही है, ये बंदा कहाँ चला गया, चैनल बंद तो नहीं कर दिया या पता नहीं क्या क्या आप सोचने लग गए। तो मैं ये सारा कंफ्यूजन आपको क्लियर कर दूं। मैं 2 या 3 काम ऐसे कर रहा था जो बहुत ही इंपॉर्टेंट थे। एक तो आप पीछे बैकग्राउंड में देख पा रहे होंगे, एक पीसी दिख रहा है आपको, इसको मैंने बिल्ड किया है अभी रिसेंटली। और मेरी फैमिली में कुछ लोग बीमार चल रहे थे जिसकी वजह से भी मेरे को हॉस्पिटल के चक्कर वगैरह लगाने पड़ रहे थे और मैं नहीं चाह रहा था कि मैं मेरा कंटेंट के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज करूँ। मैं चाहता तो आपको रोज का आधा घंटा निकाल के आपको जैसे जैसे एक वीडियो दे देता, लेकिन मैं उस स्टेट में नहीं था कि मैं कंप्लीटली डेडिकेट होकर मैं वीडियो बना पाऊं और बहुत अच्छा कंटेंट आपको दे पाऊं। तो क्योंकि मैं कंटेंट के साथ कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहता था, इसलिए मैंने आपको कोई वीडियो नहीं दिया, क्योंकि वो अंग्रेजी में कहावत है ना कि नो नेम इज बेटर देन बैड नेम। तो इसलिए मैंने सोचा कि वीडियो ना दिया है। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में जिसका नाम है ट्यूजडे टॉक्स, मैं बताऊंगा कि क्यों ये वीडियो लेट आया है और क्या अपडेट्स हैं कुछ। नमस्कार दोस्तों, मैं वीर आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आज के इस फ्रेश कमाल एपिसोड के अंदर जिसका नाम है ट्यूजडे टॉक्स एंड आप देख रहे हैं टेक्निकल गॉसिप। चलिए दोस्तों, आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। जी हां दोस्तों, वेलकम बैक आफ्टर अराउंड 2 वीक्स रेगुलरली वीडियो डालते हुए। मुझे 2 हफ्ते से ज्यादा समय हो गया है कि मैंने रेगुलरली वीडियो नहीं डाला है। आपको बैकग्राउंड में एक चीज दिख रही होगी, आप बहुत ज्यादा क्यूरियस रहे होंगे कि एकदम से ये कहां से टपक पड़ा। जी हां दोस्तों, काफी टाइम से मैं सोच रहा था, हालांकि मेरा प्लान नहीं था, पहले बजट भी नहीं था, तो इसलिए मैंने अनाउंस नहीं किया चैनल पे। लेकिन ऑल ऑफ ए सडन बजट भी हो गया और सब कुछ हो गया, तो मैंने ये बिल्ड कर लिया और अब काफी मजा आने वाला दोस्तों। इसके ऊपर एक डिटेल वीडियो मैं अलग से आपको बना दूंगा, इसके पार्ट्स के ऊपर भी आपको डिटेल वीडियो मिल जाएगी दोस्तों। ये उनमें से एक रीजन है जिसकी वजह से मैंने वीडियोस आपको टाइम पे नहीं दी है, क्योंकि इसमें 2 से 3 दिन इसमें मेरे लग गए थे। एक दिन तो इसको बिल्ड करने में लग गया था, एक दिन इसको कंप्लीट सॉफ्टवेयर वगैरह इंस्टॉल करने में, पुराने लैपटॉप से इसमें फाइल्स को ट्रांसफर करने में लग गया था। और बहुत ही कमाल पीसी है, बहुत मजा आ रहा है इसको यूज करते हुए और मैं इसका एक्सपीरियंस जरूर आपके साथ शेयर करूंगा। और दूसरा दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट रीजन था, मेरी फैमिली मेंबर्स काफी बीमार थे जिसकी वजह से उनको हॉस्पिटल ले जाना, दवाइयां वगैरह में काफी ज्यादा बिजी हो गया था। प्लस रेगुलर जो जॉब मैं करता हूँ वो तो मुझे करनी है, उसके अलावा ये काम भी था। तो यूट्यूब के लिए मैं टाइम बिल्कुल नहीं दे पाया, ना ही मैं सोशल मीडिया पे बिल्कुल एक्टिव रहा। उसके लिए मैं आपसे माफी चाहूंगा और उम्मीद करता हूँ आने वाले वीडियोस आपको पसंद आएंगे और उतने ही जोश के साथ वीडियोस को आप लाइक शेयर करेंगे। और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए, पास में जो घंटा है उसको भी दबा दीजिएगा, जिससे रेगुलर नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। दोस्तों अगले कुछ वीडियोस के अंदर इस मशीन के बारे में आपको पता चलेगा कौन कौन से मैंने कंपोनेंट्स इसमें यूज किए हैं। कुछ चीजें मेरे पास पहले से थी वो मैंने यूज करी हैं, कुछ में मैं अपग्रेड किया है और इसके ऊपर एक डिटेल वीडियो बनती है बॉस। और क्यों ना हो, इतना अच्छा बिल्ड हमने जो किया है, अच्छा नहीं कहूँगा, मतलब अपने बिल्ड की तो तारीफ सभी करते हैं, मतलब मेरे हिसाब से तो अच्छा है। और जो दोस्तों जो खुद का जो बिल्ड होता है ना, मतलब बेस्ट कैटेगरी होता है हर आदमी के लिए, उसको लगता है कि इससे बेस्ट कुछ है ही नहीं। मतलब काफी अटैचमेंट होता है, इमोशनल अटैचमेंट होता है, तो कोई भी अपने बिल्ड को बुरा नहीं कहता है। एंड ऑफकोर्स क्योंकि मैं भी एक इंसान हूँ तो मैं भी बुरा नहीं कहूँगा। हाँ, काफी अच्छा नहीं है, बहुत अच्छा नहीं है, बट स्टिल काम चलाओ, काफी हद तक आपका इसमें काम चल जाएगा। दोस्तों अगला अपडेट मैं चैनल के बारे में आपको देना चाहूंगा कि रेगुलरली वीडियोस आपको मिलते रहेंगे। जैसे कि आपको पता होगा ट्यूसडे के दिन ट्यूसडे टॉक्स, जिसके अंदर हम किसी भी टेक या ऑफ द टेक टॉपिक, मतलब कुछ भी हम बात कर सकते हैं। जैसे आज मैं इसके बारे में आप बात कर रहा हूँ कि मैंने वीडियोस क्यों नहीं डाले हैं, ऑफ द टेक टॉपिक है, उससे टेक से कोई लेना देना नहीं है, तो उसके लिए आप प्रिपेयर्ड रहें कि ट्यूसडे टॉक्स कोई गारंटी नहीं है कि टेक के ऊपर नॉर्मल डिस्कशन भी हो सकता है। और अगला वीडियो अपना होता है टेक्निकल थर्सडे का, जो एवरी थर्सडे आपको मिलता है, जिसमें कंप्लीटली टेक के बारे में वो रहता है। और लास्ट वीडियो सिंपल सैटरडे, जिसके अंदर एक प्रो टिप या एक छोटा वीडियो रहता है, शॉर्ट वीडियो रहता है। दोस्तों अब बात करते हैं कि अगला वीडियो टेक्निकल थर्सडे वाला कौन सा आने वाला है। जी हाँ, ज्यादा सरप्राइज मैं नहीं रखता हूँ, वो एक ऐसा फोन है जो अभी तक का बेस्ट फोन है, यानी 2019 के अभी तक के जितने भी फोन्स लॉन्च हुए हैं उनमें सबसे बेस्ट है। और मतलब जितना मुझको एक्सपेक्टेशन थी प्राइस की, इवन जनता को भी जो प्राइस एक्सपेक्टेशन थी उससे भी वो काफी अच्छी कम प्राइस में वो लॉन्च हुआ है। और जो फीचर्स दे रहा है उस प्राइस रेंज में कोई भी फोन ऐसा नहीं दे पा रहा है। एंड कमाल फोन है, मतलब आप उसमें पबजी भी खेल सकते हैं और टिकटॉक तो नहीं चलेगा क्योंकि बैन हो चुका है, तो प्लीज ऑफेंड मत होना एंड नो ऑफेंसिव कमेंट्स प्लीज। दोस्तों कुछ लोग मुझे कमेंट सेक्शन में भी गालियां भी दे रहे होंगे कि यार ये कौन सा टाइम है पीसी बिल्ड करने का, थोड़ा रुक जाते हैं, राइजन की 3rd जनरेशन आपको मिल जाती, अपडेटेड मिल जाती, और जो ग्राफिक कार्ड्स हैं, नावी ग्राफिक कार्ड्स हैं वो आ रहे हैं, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है। तो दोस्तों उन लोगों से मैं कहूँगा कि बात आपकी बिल्कुल सही है, लेकिन अगर आप बजट पे हों तो आपको डेफिनेट सी बात है कि जो पुराने स्टॉक है उसको क्लियर करने के लिए कंपनीज काफ़ी डिस्काउंट दे रही हैं। और जब से आपका GTX 1660 Ti या 1660 या 1650 या 1650 Ti लॉन्च हुए हैं, तब से ग्राफिक कार्ड की बाकी ग्राफिक कार्ड्स की प्राइसेस में काफ़ी कमी आई है। जैसे GTX 1060 के अंदर भी बहुत कमी आई है रेट के अंदर।
तो मेरे हिसाब से ये ग्राफिक कार्ड लेने का तो बेस्ट टाइम है। आई मीन अगर आपको लेटेस्ट टेक्नोलॉजी चाहिए तो भी वो ले सकते हैं आप, और अगर आप पुरानी टेक्नोलॉजी लेना चाहते हैं या थोड़ा सा बजट में आप कम हैं तो आप ले सकते हैं। हर बार की तरह ये फिर बंद हो गया, एक बटन प्रेस करना पड़ेगा और ये ऑन हो जाएगा। हो जा भाई, हाँ हो गया। अच्छा लगता है इसलिए मैंने कहा ऑन रहना ठीक रहता है, तो इसको बंद भी ठीक था। दोस्तों आपको ये बैकग्राउंड में पीसी और थोड़ा बहुत लाइटनिंग सेटअप कैसा लगा मेरे को कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना, और इस पीसी को अगर किसी को खरीदना हो तो मेरे को कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, उस शॉप का भी मैं आपको नाम दे दूंगा। एंड सबसे मजे की बात, इस पीसी की जो प्राइस है या इसके कंपोनेंट्स की जो प्राइस है, मैक्सिमम कंपोनेंट की प्राइस नेहरू प्लेस से भी सस्ती है। और वो मैंने कहाँ से लिया है, कैसे लिया है, और सारे प्रोडक्ट्स जो मैं जिनकी मैं बात कर रहा हूँ वो नए हैं जो मैंने जुगाड़ करके या पहले से मेरे पास थे, उनकी मैं बात बिल्कुल नहीं कर रहा। सारे ब्रांड न्यू प्रोडक्ट्स हैं और उनकी जो कॉस्टिंग है कंप्लीट पीसी की, ये नेहरू प्लेस के किसी भी शॉप से, इवन किसी भी शॉप तो नहीं कहूंगा लेकिन मैक्सिमम जो बड़ी बड़ी शॉप्स हैं उनसे तो काफ़ी सस्ता पड़ा है। और कहाँ से आपको खरीदना है मेरे को कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बता दीजिएगा, मैं बता दूंगा। वो शॉप ऑफ कोर्स दिल्ली में नहीं है, ये एक हिंट है। तो चलिए दोस्तों, मिलता हूं मैं आपसे अगली वीडियो में जिसका नाम है टेक्निकल थर्सडे। थोड़े बहुत और भी वीडियोस देख लीजिए, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया वो भी कर दीजिए। एंड तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।